क्लिकिंग नॉइज आने पर क्या प्रॉब्लम आता है, चलिए जानेंगे आज इस वीडियो में। लाइफ गार्ड डेटा रिकवरी में महाराष्ट्र से 1 TB का डेस्कटॉप का ड्राइव रिसीव हुआ है। कस्टमर का प्रॉब्लम ये था कि ड्राइव में क्लिकिंग नॉइज आ रहा है। ने कस्टमर ने लाइफ गार्ड को विजिट किया, हमने ड्राइव को डायग्नोज किया। डायग्नोज करने के बाद हमने कस्टमर से ओपन परमिशन लेके उसको क्लीन रूम लैब में ओपन किया। ओपन करने के बाद ड्राइव के फ्रंट प्लैटर पे स्क्रैचेस आ चुके थे। ये स्क्रैचेस क्यों आते हैं? जब आपका ड्राइव डिटेक्ट नहीं कर रहा है, आप लोग डिटेक्ट कर रहा बोल के उसको बार बार पीसी से कनेक्ट करते हैं। ऐसा मत करिए, आपका परमानेंटली डेटा लॉस हो सकता है। इसको रिकवरी करना पॉसिबल नहीं है। आपको भी क्लिकिंग नॉइज आ रहा है तो आप लोग ड्राइव को पीसी से रिमूव करके सीधा लाइफ गार्ड को विजिट करिए। थैंक यू।